नमस्ते, प्रतिभा फिरोदियाज किचन में आपका स्वागत है। आज हम सीखेंगे बेसिक स्पॉन्ज केक। बेसिक स्पॉन्ज केक के लिए हमें चाहिए सामग्री 200 ग्राम मैदा, 100 ग्राम पिसी हुई शक्कर, 1 कटोरी मक्खन, 1 कप दूध, 1 चम्मच बेकिंग पाउडर, आधा चम्मच बेकिंग सोडा, चिमटी भर नमक और टूटी फ्रूटी। अब हम इस मैदे में 1 चम्मच बेकिंग पाउडर है, इसमें मिक्स करेंगे। ये बेकिंग सोडा आधा चम्मच, और इस मैदे को हम 3 बार छलनी से छान के लेंगे। ये मैदा मैंने 3 बार छान के लिया है। अब हम लोनी को अच्छी तरह से फेंट के लेंगे। ये मक्खन मैंने लिया है, इसमें थोड़ा नमक डाला है। इसे अच्छी तरह से फेंटेंगे। फेंटने से मक्खन हल्का हो जाता है तो केक और बढ़िया बनता है। इस मक्खन में अब हम ये शक्कर डालेंगे और अच्छी तरह से वापस इसे फेंट लेंगे। ये मक्खन हमारा फूलता है तब तक इसे फेंटना है। ये अच्छी तरह से अभी फूल गया है। अब इसमें हम वैनिला एसेंस डालेंगे। 1 चम्मच, छोटा चम्मच हमने वैनिला एसेंस इसमें डाला है। आधा दूध इसमें डालते हैं और धीरे धीरे ये मैदा हम इसमें मिक्स करेंगे। अब हम ज़रूरत अनुसार इसमें दूध डालते रहेंगे। अब हम गैस को, ये बैटर तैयार हो रहा है तब तक हम गैस पर पैन रखेंगे गर्म होने के लिए। इस तरह का हमारा ये बैटर तैयार होना चाहिए। अब थोड़े दूसरे बाउल में थोड़ा बैटर लेती हूँ। इसमें थोड़ा रोज एसेंस डालेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करके लेंगे।
ये मैंने बेकिंग के लिए पॉट लिया है। इसके बेस में हम थोड़ा सा घी लगाएंगे। ये मैंने अंदर से ग्रीसिंग करके लिया है। अब इसमें हम ये बैटर डालेंगे। इसे अच्छी तरह से स्प्रेड करके लेंगे। ऊपर से ये पिंक वाला रोज एसेंस वाला बैटर डालेंगे। अंदर कोई हवा न रह जाए। अब ऊपर से टूटी फ्रूटी डालेंगे। एक बार थोड़ा प्रेस करेंगे और हम बेक करने के लिए अब पैन में रखेंगे। इस पैन में मैंने नीचे थोड़ा नमक डाला है क्योंकि बेस से हमारा केक अच्छी तरह से बेक हो जाए। ये मैं इस पे रखती हूँ और इसके ऊपर ये कढ़ाई ढक देती हूँ। छोटे गैस पे ही हमें 30 मिनट मिनिमम केक को पकाना है, बेक करना है। 30 मिनट हो चुके हैं। अब हम इस चाकू से चेक करेंगे कि हमारा केक बेक हुआ है या नहीं हुआ है। ये क्लीन निकल रहा है, इसका मतलब हमारा केक बन चुका है। अब हम गैस बंद कर देंगे। इसको ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद हम प्लेट में निकाल लेंगे। अच्छी तरह से स्पंजी हो गया है। अब हमारा ये केक ठंडा हो चुका है। चाहिए तो आप साइड से किनारे खुले कर सकते हैं। ये केक अच्छी तरह से बेक हुआ है और बहुत स्पॉन्जी हुआ है। और अच्छी वेजिटेरियन रेसिपीज सीखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।